हेलो दोस्त, नमस्कार। मेरा नाम प्रसाद शर्मा। स्वागत है सबको विशाल कार मैकेनिक में। मैं हूँ गोरखपुर इंडिया से। ये देख रहे हो ना भाई, ये रहा रोल साइज गोश्त। ठीक है, आज इस गोश्त को बताऊँ मिस फायरिंग करी थी। इस गाड़ी जो है ना, मिस फायरिंग की वजह से मेरे गैराज में आया है। तो मिस फायरिंग करने का कारण ये स्पार्क प्लग, इसे मैं आपको स्पार्क प्लग दिखा दूँ। ओके, तो भाई स्पार्क का मिस फायरिंग क्यों कर रहा था वो भी जानेंगे। अब पहले तो इस गाड़ी की पूरा डिटेल जान लेते हैं। ठीक है, रोल साइज गोश्त के बारे में। ठीक है, ए सी जेड कितने सिलेंडर है, कितने हॉर्स पावर है, ए सी जेड। ओके, आइए मैं इंजन पास में चलता हूँ। देखा मेरे, तो इसका इंजन बता दूँ मेरे भाई। 6.7 लीटर इसका इंजन है। ये V12 इसका सिलेंडर है, जो 12 सिलेंडर है उसका। इसका सिलेंडर काउंटिंग में बता दूंगा, सिलेंडर कितने नंबर का है। तो इसका सिलेंडर बता दूँ मेरे भाई, काउंटिंग इधर से होता है। ठीक है, एक दो ऐसे नहीं होता है, तो लाइनर्स होता है। ये एक रहा, ये दो रहा, ये तीन, ये चार, पाँच, छः। ओके, इधर 7, 8, 9, 10, 11, 12। ओके, तो ये V12 है। तो बैंक वन बैंक टू माना जाता है। ठीक है, अगर दो हेड है तो उसको एक हेड को बैंक वन बोलेंगे और दूसरे को बैंक टू बोलेंगे। ठीक है, दो हेड हो रहेगा तब इसका बैंक वन में लाइनर से काउंटिंग होगा। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 दूसरे काउंटिंग। ओके, तो भाई बता दो, जो इसका गियर है ऑटोमेटिक गियर है। ये पेट्रोल इंजन वर्जन है इसका। इसका माइलेज देखा तुम, 1 लीटर में 7 किलोमीटर जाएगा मेरे भाई। 1 लीटर में टोटली 7 किलोमीटर जाएगा। इसका टॉप रोड रोड प्राइस बताऊँ, इसका रोड प्राइस बता दूँ। टॉप वन 8 करोड़ की ये जो कार है रोड साइड फोर्स, 8 करोड़ की मेरे भाई। भाई बता दो, इसका मैं चल रहा हूँ रोड साइड दोस्त का प्लग खोलने। इस बार प्लग खोलूंगा, कैसे चेंज करते हुए बताऊँगा, और साथ साथ में आपको दिखा रहा हूँ इसी के। ओके, हाँ, पूरा खोल खाल के एक चीज़ दिखा रहा हूँ। ओके, क्या क्या खोलता हूँ। इसको खोलने के लिए क्या खोलना पड़ता है पार्ट बता देंगे भाई, वो भी आपको लास्ट तक बढ़ो, मैं वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ। ओके, तो बताओ मेरे भाई, ये होटल खोलना हो। ठीक है, होटल खोलूँगा तभी यहाँ पे जो क्वाइल। ठीक है, उसके लिए मैं होटल खोलना हो। तो होटल खोलने के लिए जो होटल का एडजस्ट है, इनका कूलर चाहिए। ठीक है, कूलर भी लगा है, जैसे का भी इनका कूलर है, ये होटल है। तो होटल को खोलूँगा, यहाँ पे दो क्वाइल लेगा, वो भी दिखा रहा हूँ। जो ये होटल रहा, ये जो एयर का लाइनर है, ये इंटर कूलर से लाइनर जा रही है। देख रहे हो ना, ये इंटर कूलर। तो अभी मैं पूरा फेक दिखा रहा हूँ, जो दिखाया हूँ मैं दो क्वाइल खोलने के लिए। तो दो क्वाइल इसके पीछे है, दिखा दो। तो दिखा दो, देख रहे हो ना, ये कूलर है। ठीक है, इसमें अभी कपड़ा कपड़ा रख दूंगा। एक कूलर है मेरे भाई, ये कपड़ा अभी इसमें रख दूंगा। इस एयर का लाइनर है। एक दो, इस दो कॉइल खोलने के लिए दो प्लग है यहाँ पे। इसी दो प्लग खोलने के लिए ये टोटल में खोला हूँ। जो है कूलर के साथ इसका टोटल एडजस्ट रहता है। एयर लाइनर पाँच करता है, यहीं से वो सब ऐसे जुड़ करती है। ठीक है, ओके, तो ये कॉइल खोलता हूँ। सेम सेम बी एम मिनी कोपा एक ही आता है। तो पूरा कॉइल खोल के इस स्पार्क प्लग खोल के उसके बाद पूरा स्पार्क प्लग का कंडीशन दिखाना। और मिस फायरिंग बताऊँगा मेरे भाई, मिस फायरिंग क्यों था, स्पार्क प्लग क्यों इतना जल्दी खराब हो गई, स्पार्क प्लग खराब होने का कारण क्या था वो भी बताऊंगा। एसी जेट लास्ट तक बनो वीडियो। कपड़ा डाल देंगे, कहीं से कपड़ा इसे रखेंगे, मानिए कुछ भी बोल्ट खोलेंगे चाहे एसी जेट, तो इसमें गिर ना जाए, इसकी वजह से यहाँ पे कपड़ा रखेंगे हम।
तो कपड़ा ऐसे नहीं वाइट रखे या काला काला रखे, इसमें मालूम ही नहीं चलेगा कि कपड़ा रखा गया है, ठीक है। ऐसे रखें कि ऊपर कपड़ा भी दिखाई दे, ठीक है ना। ये नहीं कि उसके अंदर पूरा डाल दो कि वो लगाते टाइम मालूम भी नहीं चला, कपड़ा फ्रीज कर दिया जाए। तो यहाँ पे 2 एयर लाइनर है, जैसे एक एयर लाइन यहाँ पे दिख रहे हो, जिसमें ये मट्टी दिख रहा हो ना, कितना करता गया है मट्टी, एयर लाइन में मट्टा है। तो ये क्या गाड़ी का परफॉर्मेंस बढ़ेगा मेरे भाई, इसी वजह से गाड़ी की परफॉर्मेंस बढ़ नहीं रही। ओके, तो फिलहाल इसको पूरा बढ़िया से क्लीन कर देंगे हम लोग, लास्ट में जब प्लग लगा देंगे क्लीन करेंगे। ये BM में रोल साइज सेम सेम कॉयल आता है, ठीक है। तो देख रहे हो सेम सेम कॉयल आता है। तो इसको कॉयल खोलने के ये लॉक रहता है, जो लॉक को ऐसे प्रेस करेंगे ऊपर की तरफ करेंगे तो पाइप बचा के मेरे भाई, कोई भी एयर पाइप बचा के जैसे ये ऊपर करेंगे अपने आप बाहर आ जाएगा। इधर भी वही देखें, देख रहे हो ना, अपने आप बाहर भेज दे रहा है उसको, लॉक को, जो ग्रिप है उसको लॉक को बाहर कर दे रहा है। इसका इस सब अदर साइड मुंह है, तो ये निकल गया, ठीक है। अब इसको निकालने का स्टाइल दिखा दो। ऐसे हम एक ट्यूब उठाएंगे कुछ भी, ठीक है, ऐसे चेट इसको ऐसे ढके निकालेंगे बाहर, आराम से इजीली निकल जाएगा। तो हम कोई छोटा लेंगे, छोटा पेचकस, जो आपको इजीली बन जाए। ये इजीली पेचकस बन गया ना मेरे भाई, इजीली पेचकस लेंगे तो ऐसे करेंगे, आई वाह, ऐसे ही कुल्लू निकाल देना पूरा पूरा। अब मैं आपको दिखा दूँ मेरे भाई, ले रहे हो इस गाड़ी में मिसफायरिंग था। मिसफायरिंग होने कारण देखोगे पहले, देखो ना प्लग सीधा कारण जम गया मेरे भाई, इसके वजह से मिसफायरिंग कर रहा था। तो कस्टमर ने चेंज कराया नहीं था, सर्विस कराया था गाड़ी का, बट स्पार्क प्लग नहीं चेंज कराया ना, किसी ने स्पार्क प्लग देखा। तो 1 महीने के बाद किसी की गाड़ी चला, उसके बाद चलाने के बाद किसी की गाड़ी में फायरिंग आना शुरू हो गया। तो फायरिंग आने का हर प्लग के देखा था, ये इसका कम्बेंशन सही हो रही है, देखो देख रहे हो ना, बट इसका कम्बेंशन नहीं सही हो रहा है, देख रहे हो ना, पूरा कारण पकड़ लिया है। इसके वजह से ये मिसफायरिंग कर रहा था। एक सिलेंडर इधर में, दूसरे सिलेंडर इधर में, बैंक 1 बैंक 2 में, दोनों सिलेंडर में, बैंक 1 बैंक 2 में दोनों में मिसफायरिंग कर रहा था। तो स्पार्क प्लग का, ठीक है, कारणों की वजह से मिसफायरिंग कर रहा था। स्पार्क प्लग चेंज करेंगे, ऐसा मिलेंगे, गाड़ी सेट हो जाएगा, एक नंबर हो जाएगा, ठीक है। ये रोड साइड का स्पार्क प्लग है, जो आपको दिखा रहा हूँ। इसमें BMW लिखा है, ठीक है, बोस का ओके। भाई तो सारी इसको इस कारण कर रहा था, ठीक है। स्पार्क प्लग का भी स्पार्क का है, यही है कि हर स्पार्क प्लग खराब हो चुका है, इसमें काम पकड़ चुका है, इसकी वजह से इस गाड़ी में मिसफायरिंग था। इस रोड साइड में जो इसका देख रहे हो न्यू प्लग है, इसका कितना हर एक चीज़ ब्लैक नहीं है, कोई भी कहीं भी कुछ भी नहीं है, बट इसको इजीली हम लोग डालेंगे, ठीक है। वहाँ इस पर उंगली से पकड़ के पहले उसको हाथ से उंगली से पहुँचा के वहाँ से पहुँचाएंगे, ठीक है। ये नहीं कि एक बार छोड़ देना है। थोड़ा सा वीडियो लाइक करना, मेरे चैनल में सब्सक्राइब करिएगा, साथ में बेल आइकन घंटे बजने वाली है। कोई वीडियो अपलोड करूँ जर्मनी की गाड़ी लोकेशन, जिससे रोड चार्ज बैंक रेंज रोवर ओवर डी मार्च इन गाड़ियों का वीडियो अपलोड करूँ, उसका नोटिफिकेशन आपको मोबाइल में पहुँच जाए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, आज के वीडियो इतना ही।